दोस्तों जब आप जा रहे हैं फेसबुक पर वीडियो वगैरह वॉच करने तो जो वाचिंग टैब है फेसबुक का वीडियो वाला, वहाँ पे जाने के बाद फेसबुक वीडियो में आवाज़ नहीं आती है। वीडियो तो प्ले करते हैं, देखते हैं, लेकिन आवाज़ ही नहीं सुनाई देती है, आपको आवाज़ ही नहीं आती है। तो ऐसे प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें, कैसे फिक्स करें, इसके बारे में आज की इस वीडियो के माध्यम से आपसे हम बातें करने वाला हूँ। वीडियो बहुत शानदार होगी, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आप देख रहे हैं एंड्रॉयड जंक्शन यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो और लाइव स्क्रीन पे चल के सीख लेते हैं ना दोस्तों कैसे कैसे क्या करना है। दोस्तों देखिए मैं लाइव स्क्रीन पर आ गया हूँ। जब आप फेसबुक पर जाते होंगे और यहाँ से जब आप वीडियो प्ले करते हैं, ठीक है, तो आपकी जो आवाज़ है ना ये आती नहीं होगी, ठीक है, म्यूटेड आती होगी। ऐसी समस्याएं बहुत सारी आती हैं। ऐसी प्रॉब्लम को हम कैसे ठीक करें आइए आपको बताते हैं। इसके लिए फेसबुक में ही जाना है और आपको अपनी प्रोफाइल पे क्लिक करना है, ठीक है, और उसके बाद आपको क्या करना होगा, नीचे की तरफ आ जाना है और यहाँ पर एक ऑप्शन होगा सेटिंग एंड प्राइवेसी करके, तो सेटिंग एंड प्राइवेसी पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद पहले ही लाइन में सेटिंग का एक ऑप्शन शो हो जाएगा, तो सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करते हैं तो नीचे की तरफ आपको आना होगा और यहीं पर एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा मीडिया करके, ठीक है, देखिए इसी में है मीडिया का एक ऑप्शन, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे कुछ ऑप्शन को चालू करना होगा। जैसे जो ऑटो प्ले है इसको आप ऑन मोबाइल डेटा एंड वाईफाई पे क्लिक कर दीजिए पहले पे, और एक ऑप्शन है वीडियो स्टार्ट विद साउंड, इसको भी चालू कर दीजिए। इतना करने के बाद बैक आ जाइए, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अब आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में जाना होगा, चाहे आपका फ़ोन किसी भी कंपनी का है। आपको सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे कुछ सेटिंग करना होगा, मैं बताता हूँ क्या क्या सेटिंग है। आपको यहाँ पर एक ऑप्शन होगा नीचे की तरफ ऐप्स के नाम से, ठीक है, तो आपको क्या करना है, इसी ऐप्स पर क्लिक कर देना है। ऐप्स पे जैसे क्लिक करेंगे तो एक ऑप्शन होगा ऐप मैनेजमेंट, इस पर जाएंगे और अपनी फेसबुक को यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक करके फेसबुक ढूंढ लेंगे और इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर एक ऑप्शन होगा परमिशन का, इस पर क्लिक करके सभी परमिशन को बारी बारी से अलाउ कर देंगे, जितने सारे परमिशन हैं, ठीक है। इस परमिशन को अलाउ करने के बाद हम यहाँ से बैक आ जाएंगे और बैक आने के बाद आपको फिर से मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में ही जाना होगा। मैं शुरू से फिर दिखाता हूँ। मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में ही जाना है और यहाँ पर आने के बाद एक ऑप्शन होगा साउंड एंड नोटिफिकेशन या वाइब्रेशन करके, इस पर क्लिक करना है और देख लेना मीडिया का जो साउंड है या फुल इसको रखना है, ठीक है। उसके बाद जब जैसे आप अपने फेसबुक को ओपन करेंगे, ठीक है, और अब जाएंगे वीडियो वाले सेक्शन में, ठीक है, देखिए अब आने लगा, ठीक ना। तो इस तरह से आवाज़ आने लगेगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो सपोर्ट करिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। दोस्तों बाय बाय।